जादू दर्पण तुम दिखाओ मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। अरे वाह, मैं बड़ा होके तो डॉक्टर बनूंगा। जादू दर्पण मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। अरे वाह, मैं तो बड़ा होके पुलिस बनूंगा। अब मैं देखता हूँ जादू दर्पण मैं बड़ा होके क्या बनूंगा। रुको रुको मैं अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग को पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार। जो लोग मम्मा से प्यार करता है वो लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में आई लव यू मम्मा लिख दो। ये क्या मैं बड़ा होकर भिखारी बन जाऊंगा।